Hello dear children, how are you? I hope everyone fit and fine at their home. Okay, so today we will going to start with your English primer. Okay, so everyone take out of your book and open page number 33. Okay, shall we begin? Let's go. Okay, so open page number 33. So आप आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ ओ. सो यहाँ पिक्चर्स दिख रहे हैं. ओके, और इनमें आपको ओ पी जिस वर्ड में ओ पी साउंड आएगा. ओके, सो पहला क्या है आपका टी ओ पी टॉप. ओ पी साउंड आया. पी ओ पी पॉप. ओ पी साउंड आ रहा है. एम ओ पी मोप. ओ पी साउंड आ रहा है. एच ओ पी हॉप में ओ पी साउंड आ रहा है. सी ओ पी कॉप ओ पी साउंड आ रहा है. ओके, सो ये वो पिक्चर्स है जिनमें ओ पी साउंड ओ एंड ओ पी दोनों आ रहा है. ओके, सो नाउ टर्न योर पेज नंबर 33. ओ टी, यहाँ पे पिक्चर्स है. इन पिक्चर्स के जो वर्ड्स है जिनमें ओ टी आएगा. साउंड ओ एंड टी. ओके, सो आर ओ टी रॉट. ओ टी. ओके, रोड. ओके, ओ टी साउंड आ रहा है. सी ओ टी कॉट में ओ टी साउंड आ रहा है. पी ओ टी पॉट. ओ टी पॉट में ओ टी साउंड आ रहा है. एच ओ टी हॉट में ओ टी का साउंड आ रहा है. डी ओ टी डॉट में ओ टी का साउंड आ रहा है. ओके, नेक्स्ट ओ जी साउंड. एल ओ जी लॉग, इसमें ओ जी का साउंड आ रहा है. डी ओ जी डॉग, ओ जी का साउंड आ रहा है. जे ओ जी जॉग में ओ जी का साउंड आ रहा है. एफ ओ जी फॉग में ओ जी का साउंड आ रहा है. सो ये आपका ओ साउंड के वर्ड हो गए. ओके, तो आपका होमवर्क ये है कि आप साउंड ओ को पेज नंबर 33 एंड 34 साउंड ओ. ओके, साउंड ओ आप पढ़ते हुए एक वीडियो बनाओगे और आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करोगे. एंड फर्स्टली जितने लोगों का होमवर्क नहीं आ रहा है उनको मैं ग्रेडिंग नहीं दूंगी, और जो भेज रहे हैं उन्हें मैं ग्रेडिंग दूंगी. सो एवरीवन डू यू होमवर्क, सो ताकि मैं आपको उस पर ग्रेडिंग दूँ, अच्छे नंबर दूँ. सो एवरीवन डू यू होमवर्क एंड सेंड मी टू व्हाट्सएप नंबर. ओके, बाय बाय, वी विल मीट इन नेक्स्ट क्लास.